الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين منذ عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي، أنت صاحب لوائي في الدنيا والآخرة، صلوات محمد وآل محمد. آج کی مبارک شب آپ سب کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی تمام مؤمنین کے لیے آج کی شب اور اس کی برکتیں اور اس کی رحمتیں ہم سب کے شامل حال فرمائیں، اور خصوصاً ہمارے زمانے کے امام امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. مولا کی خدمت میں ہدیے تحریک و تحریک ہم پیش کرتے ہیں. ہمارے چوتھے امام سید الصادقین زین العابدین علی بن حسین علیہ السلام، اور سرکار سید وفا سقائے سکینہ حضرت ابو الفضل العباس علیہ السلام. کوشش یہ کروں گا کہ دونوں رسموں کے سکے میں کچھ آپ کے سامنے آنے کا سکون وقت سر ہوتا ہے، جسٹیفائی تو نہیں ہو سکتا ہے لیکن کوشش کرتا ہوں. اللہ نے اس دنیا میں جتنی چیزیں پیدا کی ہیں ہر چیز کی اللہ نے ایک زینت رکھی ہے، اس کی ایک خوبصورتی ہے، اس کی ایک بیوٹی ہے، اس کے لیے ایک ایڈورنمنٹ ہے. ہر شے اپنے ساتھ ایک زینت لے کر آتی ہے. جیسے پھول کی زینت اس کی خوشبو ہے، تمام کے تمام جو فروٹس ہیں اس کی زینت اس کا ذائقہ ہے، اس کا ٹیسٹ ہے. اللہ نے جو بلند بالا آسمان بنایا ہے اس کی زینت چمکتے ہوئے ستارے ہیں. اور سید السماء الدنیا کی زینت الکرا کی قرآن کی آیت ہے، وہ زینتنا من ناظرین، کہ یہ جو ستارے ہم نے پیدا کیے ہیں یہ دیکھنے والوں کے لیے زینت ہے. اس میں اللہ نے شرط رکھی ہے لناظرین، دیکھنے والوں کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے. اب اگر کسی کے پاس میں آنکھ ہو اور رات میں اپنی آنکھوں کو بند رکھے اور وہ یہ کہے کہ خدا نے آسمان کو زینت دی ہی نہیں ہے، تو اس میں خدا کا کوئی قصور نہیں ہے، اس نہ دیکھنے والے کا قصور ہے. آسمان کو اللہ نے ستاروں سے زینت دی ہے، اس زمین کو اہل زمین سے زینت دی ہے، اور یہ ساری زمین کو زینت دی ہے اللہ نے مکہ المکرمہ سے، مکہ المکرمہ کو زینت دی ہے مسجد الحرام سے، مسجد الحرام کو زینت دی ہے خانہ کعبہ سے، اور خانہ کعبہ کو زینت دی ہے علی ابن ابی طالب سے.
सजदा भी नमाज की जीनत है। जैसे इबादत में जीनत जरूरी है, उसका नाम विलायत अहले बैत है। अल्लाह ने इबादतों को जीनत दी है विलायत अहले बैत से, और आबिद को जीनत दी है ज़ैनुल आबिदीन से। जिनको अल्लाह ने अपनी डिवाइन पोस्ट दी है, उनको अल्लाह ने कुरान में जब प्रेज किया है, उनकी जब तारीफ की है, तो अल्लाह ने उनको आबिदीन कहा है। कानू लना आबिदीन, आदम से लेकर खातम तक ये सब इबादत गुजार है। और किसकी इबादत करते थे? खुदा की इबादत करते थे। अल्लाह फरमाता कानू लना आबिदीन, इनके प्रेज के लिए इतना काफी है कि ये सब इबादत गुजार थे, ये सब आबिद थे, ज़ैनुल आबिदीन नहीं थे। देखिए अंबिया आबिद है लेकिन ज़ैनुल आबिदीन नहीं है। ये सिर्फ अल्लाह ने हमारे चौथे इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फख्र अता किया है कि वो खुद इबादत भी है और आबिदीन की जीनत भी है। नबी ने खुद फरमाया कि मौला की विलादत है उसका की एक हिजरा में हुई है, और नबी दुनिया से 11 हिजरा में गए, और जमाने के बाद में विलादत है। नबी जो है वो 11 हिजरा में दुनिया से गए, चौथे इमाम की विलादत जो है वो उसका की एक हिजरा में हुई है, मौला की शहादत से 2 साल पहले, अमीर मोमिनीन की शहादत के 2 साल पहले मौला की विलादत है, उसका की एक हिजरा में 40 हिजरा में मौला की शहादत है। लेकिन रसूल ने अपनी जिंदगी में यह फरमाया था, जब मौला हुसैन को देखा तो फरमाया, ऐ हुसैन, तुम्हारा बेटा कयामत के दिन अव्वलीन और आखिरीन हाजिर होंगे। देखिए कयामत में सब होंगे, जनाब आदम से लेकर कयामत का जो आखिरी दिन होगा उस वक्त तक के इंसान सब जमा होंगे। और रसूल फरमाते हैं, ऐ हुसैन, तुम्हारा बेटा होगा उस मजमे में, और अल्लाह की तरफ से आवाज आएगी, ऐना ज़ैनुल आबिदीन, ऐना ज़ैनुल आबिदीन। सबको खुदा ऑनर देगा लेकिन तुम्हारे बेटे के लिए स्पेशल ऑनर है। सबको नहीं बुलाएगा, तुम्हारे बेटे को बुलाएगा और कहेगा कि ज़ैनुल आबिदीन कहाँ है, ज़ैनुल आबिदीन कहाँ है। उस वक्त तमाम मजमे में से अगर कोई खड़ा होगा तो वो तुम्हारा बेटा अली इब्न हुसैन ज़ैनुल आबिदीन। देखिए इमामों में दो इमाम ऐसे हैं, इमामों में दो इमाम, कई इमाम है जिनका नाम अली है, 4 अली है, 12 इमामों में 4 अली है, जिनकी आज विलादत की शब है, हम जो मुबारकबाद देने के लिए जमा हुए, ये दूसरे अली हैं। पहले अली अली मुर्तजा है, दूसरे अली अली इब्न हुसैन। और ये कोई इंसिडेंट नहीं जो मैं बता रहा हूं, ये दोनों अली वो हैं जिनके प्रेज में आसमान से आवाज आई है। देखिए हम तो आप किसी को करें ये बात अलग है, हम नारे हैदरी लगाए ये हमारी अकीदत का इजहार है, ये हमारी मोहब्बत का ऐलान है, लेकिन अगर आसमान से आवाज आए तो ये सिर्फ मोहब्बत नहीं है, ये मोहब्बत नहीं है, ये इनकी अजमत के ऊपर सदाकत की मोहर है। दो अली है, 4 अलियों में 2 अली है आसमान से जिनके प्रेम में आवाज आई है, एक पहले अली है, वो तो बच्चे हैं ना, एक पहले अली है जिनकी फजीलत में आसमान से आवाज आई, ला फता इला अली, ये तो सब जानते हैं, ये पहले अली के लिए है जो आसमान से आवाज आई, रसूल ने नहीं कहा, ये आसमान से आवाज आई है। और जो कहे कि जिब्राइल कहा तो जिब्राइल ने अपनी मर्जी से थोड़ी कहा है, अल्लाह ने कहलवाया कि तुम कहो,
जबरेल तो कुछ बोलते ही नहीं है, जबरेल तो खाते भी नहीं है, पीते भी नहीं है, देखते भी नहीं है, अपनी मर्जी से कुछ करते ही नहीं है, जो खुदा कहता है वो ये कहते हैं। तो पहले अली के लिए आसमान से आवाज आई, लापता इल्ला अली। दूसरे अली के लिए भी मैदान ही आवाज आई, दूसरे अली के लिए मैं मुसल्ले पर, ये भी जब मैदान है जहां पर इंसान अपनी ख्वाहिशात से लड़ता है, अपने ख्याल से लड़ता है, शैतान से जंग करता है, शैतान कहता है रुकू मत करो लेकिन इंसान रुकू करता है, शैतान कहता है सजदा मत करो लेकिन वो शैतान के अगेंस्ट जाके सजदा करता है। ज़ैनुल आबिदीन मुसल्ले पर है, शैतान एक मरतबा सामने आया, लायन बन गया, शेर लायन, और इमाम को डराने लगा। नमाज पढ़ते रहे, अली की सिफत डरना तो है ही नहीं, अली तो उसे कहते हैं जिससे सब डरते हो। उसने डराना चाहा, माना उसी तरह से नमाज पढ़ते रहे। अल्लाह का शैतान तो शैतान ही है, हर भेष बदल लेता है, जो हर भेष बदल दे उसी को तो शैतान कहते हैं। नहीं आप ऐसे दो इतनी मुबारक विरासतें हैं उनका मैं मौजूद पढ़ रहा हूं और आप चुपचाप बैठे हुए हैं। ऐसे नारा को बहुत बहुत शुक्रिया, आपको दिखाया शहर के नारा आपने बहुत अच्छा, लेकिन आपने जवाब अच्छा है, जवाब आज के नहीं किस मिनट तक आप बोले, आज तो जिब्राइल बोले, और चौथी मान की
लेकिन मौला अब्बास वैसे इहतराम करते थे चौथे इमाम का जैसे मौला हुसैन का करते थे। और मौला सज्जाद मौला अब्बास से वैसी मोहब्बत करते थे जैसी मोहब्बत करनी चाहिए। एज पे बड़े थे इसलिए हमारे यहाँ जो मशहूर हदीस और हमारे अपनी किताब में लिखी है शेख सदूक ने भी लिखी है उसमें लिखा है कि रहिमल्लाहु अंकल अब्बास अल्लाह मेरे अंकल अब्बास पर रहमत नाज़िल करे अंकल अब्बास। उन्होंने अपने दोनों हाथ अपने भाई हुसैन पर कुर्बानी कर चढ़ाए जैसे जाफर तैयार ने अपने दोनों हाथों को अपने भाई रसूल पर कुर्बान कर दिया और जाफर तैयार ने जब अपने दोनों हाथों को कुर्बान कर दिया जंगे कुर्ता में जरा भी जाफर तैयार के दोनों हाथ जो है वो शहीद हुए तो खुद रसूल ने फरमाया मैंने देखा अपने भाई जाफर को कि वो मलाइका के साथ में फ्लाई कर रहे हैं वहां पैसा कमाने का उस जमाने में बेहतरीन भाषा क्या था? नहीं था, जाओ
कल सुबह जब तुम उठोगे तो ये
आप तो किसी से कह नहीं पाओ, बयान नहीं कर सकते, तुम्हारी जबान बंद हो जाए। तो किसी से कहना भी चाहोगे अपनी फैमिली मेंबर से, लेकिन कह नहीं पाओगे। इसी हालत में मौला सज्जाद तुम्हें बुलाएंगे और मौला तुम्हें पूरा हक बताएंगे। की नमाज भी पढ़ी और वो घर में फैमिली मेंबर से वो ख्वाब बयान करना चाहता था, कर ही नहीं सकता। अभी वो आधा घंटा हुआ कि वो मौला का फासिल आया, कर सही सज्जाद अलैहिस्सलाम तुझे बुलाते हैं मौला के पास। जैसे ही मौला के पास में गया, मौला को सलाम किया, मौला का चेहरा देखा, सलवात पढ़ी और लड़का बैठो। रात में तुमने दो मरतबा ख्वाब देखा, तुम्हारा दोस्त बात करता हूँ दो मरतबा है। उसने जो तुमसे कहा है वो सही है, लेकिन उस शहीद से तुम्हारा मरतबा ज्यादा है। और मैं यही बताना चाहता हूं, जो हमसे मोहब्बत करते हैं अगर वो बुलंद दर्जा हासिल करना चाहे तो बहुत आसान तरीका है, जब तक हमारा नाम आए तो सलवात पढ़े। इसलिए हर जमाने में हमें देख तो सकते नहीं है, वही आके अली को जिस क्राउड में अलग मिला वो क्राउड अलग
اس میں مومن بھی تھے اور منافق بھی تھے. مطلب فکس کھانے کھایا تھا. آپ تو ایسے سوچ رہے جیسے آپ نے خیبر سنائی نہیں ہے. دیکھو بابو علی بات تصویر خدا کی ہے. یوسف بحب اللہ ما فی السماوات وما فی الارض. خدا کی تصویر ہے.
लेकिन नमाज के बाद में क्या कहते हैं आप? तस्बीह है फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, तस्बीह है सारा, हालांकि तस्बीह है खुदा की, मंसूब है शहजादी से। मामू दुआए कुमैल किसकी दुआ है? मौला अली की दुआ है, जो आपने कुमैल को पीछ की। दुआ अली के नाम से मशहूर नहीं है, दुआ कुमैल के नाम से मशहूर है। दुनिया और आखिरत में अलमदार कौन है? अली मुर्तजा ने। लेकिन हम किसको कहते हैं? अब्बास को कहते हैं। तस्बीह है खुदा की, लेकिन कहीं जाती है तस्बीह है सहारा। صلوا عليه وسلموا تسليما. الله.